पहले ये सुनिश्चित करना आवश्यक है कि कंक्रीट संरचना की संरचनात्मक अखंडता और स्थायित्व की गारंटी के लिए सभी आवश्यक तैयारी की गई है। किसी कॉलम को कंक्रीट करने से पहले जांचने योग्य कुछ मुख्य बातें यहाँ दी गई हैं। 1. फॉर्मवर्क। सत्यापित करें कि फॉर्मवर्क ठीक से बनाया गया है और सुरक्षित रूप से अपनी जगह पर है। सुनिश्चित करें कि फॉर्मवर्क साफ है और मलबे या अन्य सामग्रियों से मुक्त है जो कंक्रीट की सतह की गुणवत्ता को प्रभावित कर सकते हैं। 2. सुदृढ़ीकरण। कॉलम के भीतर सुदृढ़ीकरण सलाखों, रीबार के स्थान और संरेखण की जांच करें। पुष्टि करें कि सुदृढ़ीकरण का निर्दिष्ट आकार, अंतर और कवर संरचनात्मक चित्र और विनिर्देशों के अनुसार हैं। 3. एम्बेडमेंट। किसी भी एम्बेडेड आइटम जैसे एंकर बोल्ट, नाली या अन्य संरचनात्मक तत्वों की उचित स्थापना और स्थान को सत्यापित करें जिन्हें कंक्रीट में डालने की आवश्यकता है। 4. संरेखण और साहुलता। स्पिरिट लेवल या अन्य उपयुक्त उपकरणों का उपयोग करके सुनिश्चित करें कि कॉलम फॉर्मवर्क सही ढंग से संरेखित और साहुल है। निर्दिष्ट आयामों से किसी भी विचलन की जांच करें और आवश्यकतानुसार सही करें। 5. कंक्रीट मिक्स डिजाइन। पुष्टि करें कि कंक्रीट मिश्रण डिजाइन परियोजना विनिर्देशों को पूरा करता है, जिसमें आवश्यक ताकत, व्यवहारिकता और अन्य निर्दिष्ट गुण शामिल हैं। डालने से पहले कंक्रीट मिश्रण की स्थिरता की जांच करें। 6. मौसम की स्थिति। मौसम की स्थिति पर विचार करें, क्योंकि अत्यधिक तापमान या प्रतिकूल मौसम कंक्रीट की सेटिंग और इलाज को प्रभावित कर सकता है। किसी भी संभावित समस्या को कम करने के लिए उचित उपाय करें। 7. गुणवत्ता नियंत्रण। ये सुनिश्चित करने के लिए कि कंक्रीट वांछित मानकों को पूरा करता है, गुणवत्ता नियंत्रण उपायों को लागू करें, जैसे कि मंदी परीक्षण और घन परीक्षण। मिश्रण और डालने की प्रक्रिया के दौरान किसी अलगाव या रक्तस्राव की समस्या की जांच करें। 8. कंपन उपकरण। सुनिश्चित करें कि पर्याप्त कंपन उपकरण उपलब्ध हैं और कंक्रीट को मजबूत करने, वायु रिक्तियों को हटाने और उचित संघनन सुनिश्चित करने के लिए उपयोग किया जाता है। 9. डालने का क्रम। ठंडे जोड़ों को कम करने और कंक्रीट के निरंतर और कुशल प्लेसमेंट को सुनिश्चित करने के लिए डालने के क्रम की योजना बनाएं। 10. इलाज। कंक्रीट की डिजाइन ताकत हासिल करने के लिए आवश्यक नमी और तापमान की स्थिति को बनाए रखने के लिए एक उचित इलाज योजना विकसित करें। 11. सुरक्षा सावधानियां। सत्यापित करें कि श्रमिकों के लिए व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, पीपीई, सुरक्षा बाधाएं और साइनेज सहित सभी सुरक्षा उपाय मौजूद हैं। 12. निरीक्षण। ये सुनिश्चित करने के लिए कंक्रीट डालने से पहले अंतिम निरीक्षण करें कि सभी पहलू परियोजना विनिर्देशों और इंजीनियरिंग मानकों के अनुपालन में हैं। कंक्रीट डालने की प्रक्रिया के दौरान हमेशा संरचनात्मक इंजीनियरों, परियोजना विनिर्देशों और स्थानीय भवन कोड द्वारा प्रदान किए गए विशिष्ट दिशानिर्देशों और सिफारिशों का पालन करें। सफल कंक्रीट प्लेसमेंट के लिए निर्माण टीम के साथ नियमित संचार और सहयोग महत्वपूर्ण है। Ever wondered what to check before concreting a column? Well, you're in the right place. Today, we're going to delve into the critical steps you need to take before you pour that concrete. It's all about precision and attention to detail. So, buckle up and let's embark on this informative journey. First things first, you need to ensure that the shuttering or formwork is correctly installed. This is the temporary mold into which concrete is poured. It needs to be robust and rigid to withstand the weight of the concrete without deformity. Make sure it's properly aligned and straight. Remember, any inaccuracies in the formwork will reflect on your final concrete column. Next, you need to double-check the reinforcement. Reinforcing bars, also known as rebars, are steel bars placed within the formwork before the concrete is poured. They're crucial for improving the tensile strength of the column. Check that the rebars are correctly spaced and secured, and they're not touching the formwork. This will ensure that the concrete fully encapsulates the rebars, which is vital for structural integrity. The third step involves the concrete mix. The concrete you use should have the right blend of cement, aggregate and water. The consistency should be such that it's workable but not too liquid. It should be able to flow around the rebars and fill the formwork without leaving any voids. Fourthly, check the weather. Yes, you heard it right. The weather plays a vital role in concreting. Extreme temperatures can affect the curing process of concrete. Avoid concreting in too hot or too cold weather. In ideal conditions, the temperature should be between 5 and 30 degrees Celsius. Lastly, before you start pouring, make sure you have enough manpower and equipment to handle the job.
Concreting is a continuous process, and once started, it should not be interrupted until the column is filled. So there you have it. 5 crucial checks before concreting a column. To recap, check that the formwork is correctly installed and aligned. Ensure the rebars are properly spaced and secured, and they're not touching the formwork. Check the consistency of your concrete mix. Be mindful of the weather conditions and make sure you have enough resources to complete the job without interruption. Remember, a well-executed concreting job is the foundation for a strong, durable column. With these checks, you're well on your way to achieving that. So next time you're about to pour concrete for a column, keep these checks in mind. I guarantee they'll make your job a whole lot easier and your results a whole lot better. Thanks for tuning in, and until next time, keep building. तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है? अगली वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।